Student, in this video we will do chapter number 18, wastewater story of standard 7th. So begin with the back exercise, fill in the blanks. Cleaning of water is the process of removing dash. Water ko clean karne ka matlab kya hai, kaun sa process hai ye pollutants ko remove karne ka. Waste water leased by house is called, jo house se waste water nikalta hai, used water, that is called as sea waste. Dry dash is used as manure, dried sludge ko hum as a manure use karte hain. ड्रेन्स गेट ब्लॉक्ड बाई डैश एंड डैश, ड्रेन्स कैसे ब्लॉक हो जाती हैं, क्योंकि लॉट ऑफ फैट उनमें ज़्यादा जाने से. नेक्स्ट इज पजल बॉक्स, अक्रॉस करेंगे पहले. लिक्विड वेस्ट प्रोडक्ट, लिक्विड वेस्ट प्रोडक्ट दैट इज सी वेस्ट, नंबर 3. सॉलिड वेस्ट अट्रैक्टेड इन सी वेस्ट ट्रीटमेंट दैट इज स्लज, नंबर 4. अ वर्ड रिलेटेड टू हाइजीन दैट इज सैनिटेशन. वेस्ट मैटर डिस्चार्ज फ्रॉम द ह्यूमन बॉडी, ह्यूमन बॉडी से जो वेस्ट मैटर निकलता है दैट इज कॉल्ड एक्सक्रीट. यूज वाटर को हम क्या बोलते हैं, दैट इज वेस्ट वाटर. अ पाइप कैरिंग सीवेज, वो पाइप जो सीवेज लेके जाती है दैट इज सीवर. माइक्रो ऑर्गेनिज्म विच कॉज कॉलरा, कॉलरा कौन से माइक्रो ऑर्गेनिज्म कॉज करती है, दैट इज बैक्टीरिया. अ केमिकल यूज टू डिसइनफेक्ट वाटर, वाटर को डिसइनफेक्ट करने के लिए हम ओजोन यूज करते हैं. Study the following statement about ozone. It is essential for breathing of living organism. It is used at disinfect water, to disinfect water. Absorb ultraviolet rays. Proportion in the air is about 3%. So B and C is the right option, क्योंकि ये disinfect करती है water को और ultraviolet rays को absorb करती है. Next है keywords. Aeration, it is the process by which air is circulated through mixed or dissolved in the liquid. Liquid में air को डिजॉल्व करने का जो प्रोसेस है दैट इज कॉल्ड एरेशन. एरोबिक बैक्टीरिया दैट डीकम्पोज बायोडिग्रेडेबल वेस्ट लाइक ह्यूमन वेस्ट, फूड वेस्ट एक्सेट्रा. एनएरोबिक दैट डज नॉट रिक्वायर ऑक्सीजन फॉर द ग्रोथ. वेस्ट वाटर क्या होता है, द ब्लॉक ब्राउन ऑयली एंड लेदरी वाटर दैट गोज डाउन द ड्रेन फ्रॉम वॉश बेसिन, शावर, टॉयलेट्स, लॉन्ड्रीज एक्सेट्रा. जो हमारा यूज्ड वाटर निकलता है घरों से दैट इज कॉल्ड वेस्ट वाटर. सीवेज लिक्विड वेस्ट कंटेनिंग वेस्ट वाटर फ्रॉम होम्स, इंडस्ट्रीज, हॉस्पिटल, मैनी डिजॉल्वड सबस्टैंडर्ड सब्सटेंसेस. इसमें काफ़ी सारे सस्पेंडेड सब्सटेंसेस होते हैं, ठीक है, काफ़ी सारे डिजॉल्व सब्सटेंसेस होते हैं जो हमारे होम से, इंडस्ट्री से जो भी वेस्ट वाटर निकलता है दैट इज कॉल्ड सीवेज. वट इज स्लज, सॉलिड सच एज फीसिड सेटल एट द बॉटम ऑफ द सर्कुलर टैंक. Sewer, the small pipes which carrying wastewater from the point of production to the main hole. And sewerage क्या होता है, underground network होता है small and big pipes का, जो क्या है production से जहाँ से वेस्ट वाटर आता है उसको disposal तक लेके जाता है. Sanitation, it involves the disposal of the solid and liquid waste and contaminants, dissolved and suspended impurities होती हैं that are called contaminants. Very short question है, what is the contamination of waste water by harmful substances and germ etc called, usko kya bolte hain, water pollution. How is the blackish brown oily and leathery water that goes down the drain term, usko kya bolte hain, sea waste. Disease caused by pollutant, waterborne diseases jo water se hoti hain, pollutant water agar hum drink kar le. What are the setup for the purifying water, wastewater treatment plant. Which bacteria decompose the biodegradable contaminant, that is aerobic. WWTP means waste water treatment plant. And when does we celebrate World Water Day, that is 22nd March every year. Name the two chemicals used to disinfect water, water ko disinfect karne ke liye hum kaun se chemical use karte hain, that is water and chlorine and ozone to purify the water. Why should oils and fats do not released in the drain, kyun nahi hame release karne chahiye oils and fat, because it harden or block the sewage pipes. In an open drain also fats block porosity of the soil which affect the water filtering efficiency. किस तरह से ड्रेन भी ब्लॉक हो जाती है और वाटर फिल्टिंग एफिशिएंसी भी कम हो जाती है. बार स्क्रीन का क्या फंक्शन है, तो विस वेस्ट वाटर अलाउड टू पास थ्रू द बार स्क्रीन सो दैट लार्ज सॉलिड ऑब्जेक्ट सच एज रैग्स, नैपकिन एक्सेट्रा इन वेस्ट वाटर कैन बी रिमूव्ड, उनको बाहर निकाला जा सके जो सॉलिड वेस्ट है. वट इज सी वेस्ट, how it is harmful to discharge untreated sewage into the rivers or seas. Sewage harmful kaise, kyunki isme solid and liquid form mein bahut sari
इम्प्योरिटीज़ होती हैं जो हॉस्पिटल से या फिर इंडस्ट्री से जितना भी वेस्ट वाटर निकलता है, तो अगर हम उसे अनट्रीटेड को ऐसे ही डिस्चार्ज कर देंगे तो वो क्या है, जो सीज में रिवर्स में वाटर उसमें भी मिक्स हो जाएगा एंड इट कैन कॉज वाटर बॉर्न डिजीज लाइक कॉलरा, टाइफाइड, डायनस्ट्री. वट इज स्लज, हाउ इट इज ट्रीटेड? स्लज क्या होती है? सेमी सॉलिड वेस्ट होती है जो बॉटम पर सेटल हो जाती है. जब हम वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट करते हैं उसको स्लज बोलती हैं. और उसे रिमूव कैसे करती हैं? स्क्रैपर की हेल्प से. एक टैंक होता है वहाँ पे, उसको स्क्रैपर की हेल्प से निकाल दिया जाता है और इससे बायोगैस भी हम प्रोड्यूस कर सकते हैं. अनट्रीटेड ह्यूमन एक्सीट इज ह्यूमन हेल्थ डिजास्टर. जो ह्यूमन वेस्ट है उसको भी हमने अनट्रीटेड ही क्या है, सॉइल में या रिवर में, इनमें नहीं डिस्कार्ड करना है हमें, उनका पहले क्या है ट्रीटमेंट करना चाहिए. अदरवाइज इट विल मिक्स विद द दैट वाटर एंड कैन कॉज वाटर बॉर्न डिजीजेस लाइक कॉलरा, टाइफाइड, हेपेटाइटिस एक्सेट्रा. आउटलाइनिंग योर रोल एज एन एक्टिव सिटीजन टू इन रिलेशन टू सैनिटेशन. सैनिटेशन के रिगार्डिंग आप क्या कर सकते हैं एज एक्टिव सिटीजन? यू शुड इंश्योर द सराउंडिंग्स आर क्लीन एंड इंश्योर द सीवरेज सिस्टम अच्छे से काम कर रहा है. इफ़ नॉट वर्किंग देन आपको क्या है उसके प्रॉपर मैनेजमेंट के लिए इन्फॉर्म करना चाहिए जो भी म्यूनसिपलिटी उसे देख रही है. रिलेशनशिप बिटवीन सैनिटेशन एंड डिजीज. सैनिटेशन और डिजीज के बीच में क्या रिलेशन है? इन आर कंट्री लार्ज नंबर ऑफ पीपल इवन टूडे डू नॉट हैव सीवरेज फैसिलिटीज एंड डेफिकेट इन द ओपन एरिया रेलवे ट्रैक्स. हमारे इंडिया में कहते काफ़ी सारे ऐसे लोग हैं जिनके पास प्रॉपर फैसिलिटीज नहीं है सीवरेज की, तो वो वेस्ट है उसको ऐसे ही क्या करते हैं, डिस्कार्ड कर देते हैं. तो अनट्रीटेड जो ह्यूमन एक्सक्रेट है वो पोल्यूट करता है सॉइल एंड वाटर को, और उससे हमें काफ़ी टाइप की वाटर बॉर्न डिजीज हो सकती हैं. सो अगर सैनिटेशन अच्छे से होगी तो हमारी हेल्थ भी अच्छे से रहेगी और हमें कोई भी डिजीज नहीं होगी. नेक्स्ट क्वेश्चन इज हाउ इज WWTP सेटअप वर्क्स. फर्स्ट स्टेप में क्या होता है, वेस्ट वाटर पास होता है बार स्क्रीन के थ्रू और लार्ज ऑब्जेक्ट्स हैं जैसे रैग्स या प्लास्टिक बैग वो निकल जाते हैं. सेकंड में क्या होता है, ग्रिड में और सैंड रिमूवल टैंक में जो भी हमारा वेस्ट वाटर जिसको हम ट्रीट कर रहे हैं उसको भेजा जाता है, और उसमें जो ग्रिड में पैबल्स होती हैं वो सारे क्या है सेंटीमेंटेशन टैंक में जितना भी सॉलिड वेस्ट है या फिर ग्रिड जो भी ज़्यादा क्या है मड टाइप है, ठीक है, या हैवी कोई भी ऑब्जेक्ट है वो क्या है सिंक कर जाते हैं. सॉलिड सच एज पीसेस सेटल डाउन एट द बॉटम एंड रिमूव्ड विद द स्क्रैपर से हम उनको निकाल लेते हैं, और उसके बाद जो क्लेरिफाइड वाटर आता है उसको एनारोबिक बैक्टीरिया से उसको सेपरेट टैंक में ट्रीट किया जाता है. क्लेरिफाइड वाटर जो आ जाता है उसको एरेटेड करते हैं एरोबिक बैक्टीरिया के थ्रू, जितने भी उसमें क्या है बैक्टीरिया है उनको डिकम्पोज कर दिया जाता है, और सस्पेंडेड जो पार्टिकल्स हैं उनको हम एक्टिवेटेड स्लज के रूप में क्या है बाहर निकाल देते हैं और उसको एज ए मैन्योर यूज़ करते हैं. अपर लेयर जो होती है क्लीन वाटर की उसे फिर क्या करते हैं हम वाटर बॉडी में डिस्चार्ज कर दिया जाता है, और उसे डिसइंफेक्टेड जैसे क्लोरीन या ओजोन से ट्रीट करने के बाद उसे डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में डाल दिया जाता है. दिस इज़ द बेसिक सेटअप ऑफ WWTP. रॉ सीवेज आता है बार स्क्रीन्स के थ्रू, पास होता है ग्रिड चैम्बर में, स्लज यहाँ से नीचे से निकाल दिया जाता है. प्राइमरी क्लेरिफाई क्या करता है, जो वेस्ट जो क्लियर वाटर है उसको क्या है एरेशन टैंक में डाल दिया जाता है, और जो जितना भी स्लज है उसे हम डिस्पोज कर देते हैं. फिर उसके बाद एरेशन टैंक में क्या कर जितना भी जो स्मेल है वाटर में यह सारा उसको एरेशन के थ्रू प्योर किया जाता है. देन उसको सेकेंडरी क्लेरिफायर में डाल दिया जाता है, एक्टिवेटेड स्लज वहाँ से निकाल लेते हैं, और सेकेंडरी फ्लुएंट इसमें क्या होता है डिसइंफेक्टेंट डाल के वाटर को क्या है प्योर किया जाता है, और उसके जितना भी उसमें जो भी फाउल स्मेल्स हैं या फिर एक्स्ट्रा जो वेस्ट है वो सारा निकाल दिया जाता है. This is all about chapter number 18. Thank you.